के चैन चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए। किशोर कुमार हिंदी फिल्म जगत के सबसे सफल पार्श्व गायकों में से एक थे। वे बहुत ही प्रसिद्ध व्यक्ति थे। किशोर कुमार का जन्म 4 अगस्त 1929 को छोटे से शहर खंडवा में हुआ था। वह बंगाली परिवार में जन्मे थे। इनका जन्म नाम आभास कुमार गांगुली था। किशोर कुमार के पिता कुंजीलाल गंगोपाध्याय एक वकील थे। इनकी माता का नाम गौरी देवी था। किशोर कुमार के 2 और 1 थी। इनके भाइयों का नाम अशोक कुमार, अनूप कुमार और बहन का नाम सती देवी था। अशोक कुमार ने कई हिंदी फिल्मों में काम किया है। अनूप कुमार ने भी अशोक कुमार की मदद से कुछ बॉलीवुड फिल्मों में काम किया था। अपने भाइयों के साथ समय व्यतीत करते हुए किशोर कुमार की भी रुचि फिल्म और संगीत में होने लगी। इसके साथ ही वो अभिनेता, गीतकार, संगीतकार, निर्माता, निर्देशक और पटकथा लेखक भी थे। हिंदी फिल्मों में गाने के अलावा उन्होंने बंगाली, मराठी, असम, गुजराती, कन्नड़, भोजपुरी, मलयालम, ओडिशा और उर्दू सहित कई भाषाओं में गाया है। सर्वश्रेष्ठ गायकी के लिए उन्हें कई पुरस्कार मिल चुके हैं। किशोर कुमार ने 90 से भी अधिक फिल्मों के लिए गाने गाए हैं। अभिनेता राजेश खन्ना, संगीतकार आर डी बर्मन और मोहम्मद रफी उनके बेहद करीबी मित्र थे। वर्ष 1946 में इन्होंने फिल्म शिकारी में पहली बार अभिनय करने का मौका मिला। उस वक्त इनकी उम्र मात्र 17 साल की थी। एक गायक के रूप में 1948 में उन्होंने फिल्म जिद्दी के लिए एक गीत गाया था, जिसके बोल थे, मरने की दुआएं क्यों मांगू। 1949 में किशोर फिल्म उद्योग में पूरी तरह से जम गए। 1951 में फिल्म आंदोलन, 1954 में नौकरी और 1957 में मुसाफिर जैसी फिल्मों में मुख्य भूमिकाओं को निभाया है। 1970 के दशक में किशोर कुमार राजनीति की तरफ आकर्षित हुए थे। इंदिरा गांधी के इमरजेंसी के दौरान वह इंदिरा गांधी के मुख्य आलोचक थे। 1986 में किशोर कुमार को दिल का दौरा पड़ा था, जिस वजह से वो कम रिकॉर्डिंग करने लगे थे। बीमार पड़ने के बाद वो अपने जन्म स्थान खंडवा लौटने की भी योजना बना रहे थे कि फिर से उन्हें अचानक दूसरा दिल का दौरा पड़ा, जिसके बाद किशोर कुमार का देहांत 13 अक्टूबर 1987 को 58 वर्ष की उम्र में हो गया था। उनके पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार उनके जन्म स्थली खंडवा में ही हुआ था। घुंघरू की तरह बजता ही रहा हूँ मैं, कभी इस पग में कभी उस पग में बंधता ही रहा हूँ मैं। घुंघरू की तरह बजता ही रहा।